दोस्तों देखिए विमल टेलीकॉम है। यहाँ आपको मोबाइल से लेके होम थिएटर, बाजा, सारा कुछ आपको अवेलेबल मिलेगा। देखिए इधर हमारे शॉप के ओनर रियलमी, नार्जो, वीवो, सारा फ़ोन आपको यहाँ अवेलेबल मिलेगा। देखिए यहाँ एफएनडी का एक से एक बढ़कर होम थिएटर है, एक से एक होम थिएटर, सारा मॉडल का आपको कवर भी अवेलेबल मिलेगा। एक से जो भी आपको चाहिए आप यहाँ से विजिट कर सकते हैं। ये पड़ता है जैना मोड़, दुर्गा मंदिर के पास है। आइए और देखिए, मैं तो यहाँ आया हूँ आज होम थिएटर लेने ज़रूरत है, इसीलिए तो आइए देखते हैं, साउंड सुनते हैं और आपको भी सुनाते हैं। वीडियो में बने रहें। तो आइए हम शॉप के ओनर से बात करते हैं, होम थिएटर देखते हैं। भैया एक होम थिएटर चाहिए था, एक बढ़िया सा होम थिएटर दिखा दीजिए। दिखाइए, साउंड ऑन सुनाइए। आइए दिखाइए, साउंड ऑन सुनाइए। साउंड सुनते हैं, आपको भी सुनाते हैं, आप वीडियो पे लगे रहें। हमारा होम थिएटर पूरी तरह से रेडी है। कैसे सेटअप करेंगे उसके बाद हम आपको एक आवाज़ सुनाते हैं। कमेंट में बताइएगा आपको ये कैसा लगा। आवाज़ एक बार सुनाइए। 40 स्पीकर के साथ आता है और इंटरफेस जो कि बहुत बढ़िया क्वालिटी का। तो फाइनली गाइस सेटअप कंप्लीट हो चुका है। भैया से कहते हैं आप इसमें और कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपको इसका आवाज़ कैसा लगा। तब तक के लिए वीडियो में बने रहिए। मोबाइल भी लेना हो तो यहाँ से ले सकते हैं, बहुत सारे मोबाइल, बहुत बड़ी दुकान है। सुनिए गाइस, आवाज़ इसका कैसा है ज़रूर बताएं। तो आवाज़ तो फाइनली गाइस बहुत बढ़िया था, मुझे तो ये पसंद आ गया। भैया से रेट के बारे में बात करते हैं जैसे के लिए। तो भैया ये मॉडल कितना पड़ेगा, इसका रेट क्या है? 13,000। उसमें कोई डिस्काउंट? ठीक है, मुझे मॉडल तो बहुत पसंद आया गाइस। जब आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा आपको कैसा लगा।